तो देखा हमारा गाड़ी पंचर हो गया है। आए हैं सुबह सुबह पानी पकड़ने आए थे, तो देखा हवा कम था तो ये सब हवा सब चक्कर आ रहे हैं। एक टायर पंचर हो गया हमारा। ये देखिए जैक लगा रहा है अभी लड़का हमारा, लगाएगा फिर रेडी करेंगे। सुबह ही देखे हवा कम था थोड़ा, तो देखे चक्कर आ लेते हैं क्या है, पता चला पंचर है अभी। 1 किलो पानी लेके गए हैं, फिर आ गए हवा चेक कराने, पता चला पंचर है गाड़ी। तो इसलिए अब रेडी करेंगे। रेडी करने में थोड़ा टाइम लगेगा, आधा घंटा तो लग जाएगा रेडी करने में। ये है देखिए पंचर बनाने का सेटअप यहाँ लगाया है कंपनी। पहले था वो वाला गाड़ी खड़ा है ना, उसमें था पूरा सेटअप, बहुत लेट होता था हर चीज़ करने में, इसलिए अब यहाँ पे अच्छे से लगाए हैं, रेडी कर रहे हैं। लगा रहा है, ये जैक लग रहा है अभी। इसके बाद पीछे लेना पड़ता है। ठीक है कर रहा है, पीछे कर रहा है। तो बोला थोड़ा गाड़ी पीछे करना पड़ेगा, जैक सही से बैठ नहीं रहा हमको लग रहा है। ठीक है, तो थोड़ा सा पीछे करेंगे। क्या कर रहा है ये देखिए, एक एयर डीजल टैंकर है, इसका भी फ्रंट वाला टायर का कुछ प्रॉब्लम कर रहा है, ब्रेक व्रेक का, वो भी खोल के सही कर रहे हैं। हो जाएगा, जल्दी सही हो जाएगा दोस्तों। फिर से देखते हैं क्या हो रहा है अभी। बैठ रहा है जैक। देख के सही से लगाना। अभी भी हिल रहा है क्या? पंचर है दोस्तों, बस यही सही हो रहा है। अभी और आगे का वीडियो जारी रहेगा दोस्तों। ये जैक लगा के उठा रहे हैं, फिर टायर खोला जाएगा। जब से मशीन आ गया तब से आराम हो गया है, नहीं खोलने में, बस फट से मारो काम खत्म। नहीं तो ऐसे लगा के टाइम ही लगा मार के लगाने में था। हाँ, कूद के उस पे साला उसका राड भी टेढ़ा हो जाता था। लेकिन अब ये आराम हो गया है, बस 10 मिनट में टायर चेंज। ये तो अच्छा कि बना के रखे हो, फट से लगा दो, काम खत्म है कि नहीं। नहीं तो अभी फिर खोलो, बनाओ, बांधो, आधा घंटा से ज़्यादा लग जाता।
यहाँ पे बुखार सर्दी जुकाम सब पकड़ लेगा। उल्टा लगा पहले घुसा दिए क्या सीधा? हाँ, राड से उठाना पड़ेगा, नीचे से उठाओ पहले फिर निकलेगा। उसका दूसरा वाला एक वाटर टैंकर है, उसका आरपीएम डाउन हो जा रहा है शायद, बोल रहा है यार उसका क्या डफाइल का फिल्टर जाम। अभी इसका शायद रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तभी तो चलाएंगे रोड पे, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा ना इसलिए। चलो भाई हो गया रेडी, फट से काम खत्म। अब पानी लोड करे भरने दे, फिर प्रेशर में जाना है देने भी।